बैल की समझदारी। गांव के रामू काका के पास एक सीधा साधा बैल था, नंदू। वह बहुत मेहनती था और खेतों में दिन भर काम करता। एक दिन रामू काका बीमार पड़ गए, लेकिन खेत जोतना जरूरी था। रामू काका परेशान बैठे थे कि नंदू ने खुद ही हल खींचना शुरू कर दिया। गांव वालों ने यह देखा तो हैरान रह गए। उन्होंने मिलकर हल पकड़ा और नंदू के साथ खेत जोत दिया। रामू काका को जब पता चला तो उन्होंने प्यार से नंदू को गले लगा लिया। उनकी आंखों में आंसू थे। यह सिर्फ बैल नहीं, उनका परिवार था।